हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू गाइस ऑल आर वेल. आई एम योर टीचर मुना, एंड टुडे वी विल डिस्कस द फर्स्ट चैप्टर ऑफ योर बुक, द सेंटेंस, द इंग्लिश ग्रामर. एंड दिस चैप्टर विल बी गोइंग टू बी वेरी वेरी इजी फॉर यू गाइस, बिकॉज इन योर प्रीवियस ईयर लेक्चर यू ऑलरेडी डिस्कस अबाउट द सेंटेंसेस, एंड इन दिस लेक्चर वी विल डिस्कस अबाउट द sentences and specifically the simple sentences. So in the introduction I want to tell you the students that अगर आप लोग sentences के बारे में बात करते हैं तो हम जब किसी भी लैंग्वेज में बात करते हैं, चाहे वो आप हिंदी लैंग्वेज यूज़ करो, आप इंग्लिश लैंग्वेज यूज़ करो या अदर आप कोई भी लैंग्वेज यूज़ करते हो, तो हम लोग सेंटेंसेस में ही बात करते हैं. एंड सेंटेंसेस क्या होते हैं? जब जो भी आपका कोई भी ग्रुप ऑफ वर्ड होता है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, उसका जब कोई कंप्लीट सेंस निकलता है, एक मीनिंगफुल सेंस निकलता है, तो उनको हम क्या कहते हैं? सेंटेंस कहते हैं. सेंटेंस एनी काइंड ऑफ ग्रुप ऑफ वर्ड्स इज नॉट कॉल्ड द सेंटेंस, बिकॉज यहाँ पर जब तक आपका एक कंप्लीट सेंस ना निकले, एक मीनिंगफुल सेंस ना निकले सेंटेंस का, तब तक वो क्या होते हैं? आपके सेंटेंस नहीं होंगे. ठीक है, तो एनी काइंड ऑफ ग्रुप ऑफ वर्ड्स इज नॉट कॉल्ड द सेंटेंस. इन फैक्ट एनी काइंड ऑफ वर्ड ऑफ ग्रुप ऑफ वर्ड्स व्हेन इट गिव्स द कंप्लीट सेंस, व्हेन इट गिव्स मीनिंगफुल सेंस, देन इट इज कॉल्ड द सेंटेंस. ओके, सो इट this is the simple definition of the sentence. So according to your book, a sentence is a group of words that are arranged in a way to make a complete sense is called the sentence. Okay, so this is the simple definition of your sentences. So when we talk about the sentences, we have declarative sentence, assertive sentence, okay, declarative or assertive sentence, interrogative sentence, and we have imperative sentence and exclamatory sentence. So these are the four major types of our sentences, and these sentences, specifically when we talk about the declarative sentence, generally we are talking about the declarative sentences, and these are the four major kind of the sentences. Generally we are talking about the these four major kind of sentences. So when we talk about the declarative sentence, so declarative sentence is generally refers to a general idea, and it is specifically usually it ends with the full stop. Okay, so this is the basic definition of the declarative sentence. So declarative sentence is just like the example, I am living in Bhopal and children are happy all the times. I go to the school, he goes to the school, yeah, I went to the market. So these are sentences are generally gives the general idea, and that's why these are called the simple sentence or assertive sentence. So at assertive sentence, in a simple definition, in a simple words, we can say when we states the fact or general actions or event, and specifically declarative sentence ends with the full stop. Okay, so this is the basic definition of the declarative sentence. For example, we have children happy all the time. Okay, एंड यहाँ पर हम लोग कोई क्वेश्चन नहीं कर रहे हैं, हम लोग कोई ऑर्डर नहीं दे रहे हैं, हम लोग कोई कमांड नहीं कर रहे हैं, हम लोग कोई अपनी स्ट्रॉन्ग इमोशंस को शो नहीं कर रहे हैं. वी आर जस्ट गिविंग द जनरल आइडिया, एंड दिस काइंड ऑफ सेंटेंस जनरली एंडिंग विद द फुल स्टॉप. ओके, दिस इज द बेसिक आइडेंटिफिकेशन ऑफ द डिक्लेरेटिव सेंटेंस. सो चिल्ड्रन आर हैप्पी ऑल द टाइम, आई लाइक रीडिंग बुक्स, बर्ड्स ऑफ फेदर फ्लॉक टुगेदर, एंड वी कैन गिव द मोर एग्जाम्पल ऑफ द डिक्लेरेटिव सेंटेंस अकॉर्डिंग टू योर बुक, अकॉर्डिंग टू योर general common sense. So you can give the more example of the declarative sentence. Okay, and the second type of sentence we have interrogative sentence. So in a general way, interrogative sentence, we can ask the question. Okay, anyone can ask the question in the interrogative sentence, and the interrogative sentence generally ends with the question mark. This is the basic identification of the interrogative sentence. So how did you get hurt, and what time is it, what are you doing, and how are you, generally jab hum milte hain ek dusre se to poochte hain how are you, these kind of sentences are generally the interrogative sentence. Have you carried your umbrella, have you carried your bag? Okay, so
Many kind of sentences can be interrogative sentence, but generally you have know about the interrogative sentence that these sentence always ends with the question mark, and in this sentence, this kind of sentences we generally ask the question. Any kind of question is called the interrogative sentence. Okay, and next we have imperative sentence, and in the imperative sentence, do not make noise. Imperative sentence generally we can give the order, request, command, any kind of advice generally included in the imperative sentence. So in the imperative sentence, do not make a noise, please switch off the light, open the window, sit down, come here, okay, please do not do this. Okay, so is this kind of generally this kind of sentence is called the imperative sentence. So this is the basic idea of the sentence, imperative sentence. And next we have exclamatory sentence, and in exclamatory sentences we have generally the exclamation mark, and these kind of sentences generally ends with the generally included the exclamation mark in the, it can be in the starting of the sentence or it can be in the end of the sentence. So this is the basic and the definition of the exclamatory sentence. And in the exclamatory sentences we have, we can express some strong or sudden feeling or emotion, or ends with an exclamation mark. This is the basic definition, like how can you hear me, how funny the clown looks, how funny is this, how beautiful this scenery is, wow, India won the cricket match. So this kind of sentences generally express the strong feeling. That's why this kind of sentence is called the interrogative sentence. Okay, so these are our four major type of the sentences: declarative, interrogative, imperative and exclamatory. Okay, in the declarative sentence we generally refer any kind of state or any kind of emotion or any kind of the general idea. In the interrogative sentence we can ask the question. Any kind of the question is generally included in the interrogative sentence. And in the imperative sentence we generally give the order, command, give the advice or any kind of request, generally included in the imperative sentence. And in the exclamatory sentence, express the strong feeling, specifically ends the starting or ends with the exclamation mark. Okay, so these kind of four major type of sentence we have. So I hope aap logo ko ye samajh mein aage honge aapke jo sentences hain. And ab hum log apna move karenge exercise par. ओके, सो रीड द सेंटेंस एंड स्टेट इट्स काइंड. तो आप लोगों को यहाँ पर सेंटेंस को रीड करना है और उसका टाइप बताना है कि वो कौन सा टाइप हो सकता है. ओके, चलिए देखते हैं क्या है हम लोगों को. हाउ ब्राइट द स्टार लुक्स, तो आप लोग बताएं ये कौन से टाइप का सेंटेंस हो सकता है. हाउ ब्राइट द स्टार लुक्स, किस कौन से टाइप का स्टार हो सकता है, ये कौन से टाइप का सेंटेंस हो सकता है ये. सो ये जो सेंटेंस हमारा हो सकता है ये जनरली कौन सा सेंटेंस है हमारा, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस. ओके, दिस इज द एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस. चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग. व्हाट डू यू हैव इन योर बैग, सो ये कौन सा सेंटेंस है हमारा, ये कौन सा सेंटेंस हो जाएगा. व्हाट डू यू हैव इन योर बैग, सो आपके बैग में क्या है, ये कौन सा सेंटेंस हो जाएगा हमारा, इंटरोगेटिव सेंटेंस. ओके, क्वेश्चन कर रहे हैं ना, इसलिए इंटरोगेटिव सेंटेंस हो जाएगा. नेक्स्ट कौन सा है हमारा, प्लीज लेट मी हेल्प यू, यहाँ पे क्या की जा रही है, रिक्वेस्ट की जा रही है, इसलिए ये कौन सा सेंटेंस हो गया हमारा, इम्पेरेटिव सेंटेंस. ओके, नेक्स्ट कौन सा है, स्टॉप क्वारलिंग, ये भी कौन सा हो जाएगा हमारा, ये भी हो जाएगा हमारा इम्पेरेटिव सेंटेंस. ओके, चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग. नेक्स्ट क्या है, ओह नो इट हैज बिगन टू रेन, यहाँ पे भी हम लोग क्या कर रहे हैं, एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग को शो कर रहे हैं, तो ये भी कौन सा है हमारा, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं. नेक्स्ट क्या है हमारे पास में, डोरी ऑलवेज स्पीक्स इन विस्पर्स, सो ये एक जनरली आइडिया हमारा शो कर रहा है, तो ये कौन सा सेंटेंस हो जाएगा, डिक्लेरेटिव सेंटेंस. ठीक है, ये डिक्लेरेटिव सेंटेंस हो जाएगा हमारा. नेक्स्ट कौन सा है, व्हाई डिडंट यू कम फॉर द मीटिंग, आप मीटिंग के लिए क्यों नहीं आए, ये कौन सा सेंटेंस है हमारा, क्वेश्चन है, इसीलिए कौन सा सेंटेंस हो जाएगा ये हमारा, इंटरोगेटिव सेंटेंस. ओके, ये कौन सा सेंटेंस हो जाएगा हमारा, इंटरोगेटिव सेंटेंस.
आई होप आप लोगों को ये समझ में आ रहे होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारे पास में, प्लीज हेल्प मी विथ माय होमवर्क। तो यहाँ पर ये फिर क्या कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो कौन सा सेंटेंस हो जाएगा ये हमारा, अगेन इम्पेरेटिव सेंटेंस हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग यहाँ पर, नेक्स्ट क्या है हमारे पास में, गो एंड शट द गेट। तो यहाँ पर ये अगेन क्या कर रहे हैं, ऑर्डर दे रहे हैं, तो ऑर्डर दे रहे हैं जब, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, इम्पेरेटिव सेंटेंस। ये इम्पेरेटिव सेंटेंस आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए और देखते हैं और क्या है हमारे पास में, गॉड मर्सीज आर न्यू एवरी मॉर्निंग। सो ये एक जनरली एक आइडिया रिफर कर रहा है, तो इसलिए ये कौन सा हो जाएगा, डिक्लेरेटिव सेंटेंस ये हो जाएगा, या फिर असर्टिव सेंटेंस ये हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, व्हाट विल यू बी डूइंग टुमारो। सो यहाँ पर अगेन ये क्वेश्चन कर रहे हैं, तो कौन सा सेंटेंस हो जाएगा, इंटरोगेटिव सेंटेंस ये हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपल आपको समझ में आ रहे होंगे सेंटेंसेस क्या होते हैं। प्लीज पास मी द जग ऑफ मिल्क, प्लीज पास मी द जग ऑफ मिल्क, यहाँ पर ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा फिर से हमारा, इम्पेरेटिव सेंटेंस ये हो जाएगा, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्या है, आई लेफ्ट माई बैग एट होम, मैंने अपना बैग घर पर छोड़ दिया, तो ये जनरली एक क्या हो जाएगा हमारा, डिक्लेरेटिव सेंटेंस ये हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट और देखते हैं और क्या दिया हुआ है हम लोगों को, आर यू फ्री टू अकंपनी मी, क्या आप मुझे कंपनी देने के लिए फ्री हैं, तो क्वेश्चन कर रहे हैं, इसीलिए कौन सा हो जाएगा आपका, इंटरोगेटिव सेंटेंस ये हो जाएगा, ठीक है। गो एंड वॉश द डिशेज, क्या कर रहे हैं, ऑर्डर दे रहे हैं, इसलिए क्या हो जाएगा, इंपेरेटिव सेंटेंस ये हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, आउच देयर इज अ थॉर्न इन माई फूट, क्या है, एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग शो कर रहे हैं, इसलिए कौन सा होगा, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस हो जाएगा। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, देयर इज नो प्लेस लाइक होम, ये क्या होगा, हो जाएगा हमारा, डिक्लेरेटिव सेंटेंस ये हो जाएगा, ठीक है। प्लीज स्पेंड अ डे विथ मी, तो एक दिन मेरे साथ बिताइए, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो अगेन ये क्या हो जाएगा, इम्पेरेटिव सेंटेंस हो जाएगा, ठीक है। हश बेबी इज स्लीपिंग, तो ये क्या है हमारा, एक्सक्लामेटरी सेंटेंस, ओके। सेलर्स डू नॉट गेट सिक, ये क्या है हमारा, डिक्लेरेटिव सेंटेंस है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये एक्सरसाइज जो है ये अच्छे से आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोगों को क्या दिया हुआ है, आगे बढ़ेंगे हम अपनी एक्सरसाइज में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है हमारे पास, अब हमारे पास दूसरी एक्सरसाइज आ गई है, मेक द सेंटेंस एज डायरेक्टेड। तो जैसे कि आपको सेंटेंस दिए हुए हैं वैसे आपको बनाना है, यूज एडजेक्टिव वुडन। सो द डच वियर वुडन शूज कॉल्ड क्लॉक्स, दो एग्जाम्पल दिए हुए हैं, मतलब इनको आपको जैसे ये कह रहे हैं, जैसे डायरेक्शन दे रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको सेंटेंस को बनाना है। यूज द इंटरजेक्शन हेलो, अगर हेलो को इंटरजेक्शन यूज करना है तो सेंटेंस को वैसे हमें बनाना है, ठीक है। चलिए अब हमें एक सेंटेंस दिया हुआ है, बिगिन द वर्ड प्लीज। तो अब प्लीज से हमें एक सेंटेंस क्या करना है, स्टार्ट करना है, ठीक है। तो प्लीज से अगर हम एक सेंटेंस स्टार्ट करेंगे तो हम क्या ले सकते हैं प्लीज से एक सेंटेंस आपका, ठीक है। तो प्लीज से हम क्या सेंटेंस ले सकते हैं ये हम लोगों को यहाँ पर दिखाना है, ठीक है। चलिए देखें, पी एल ई ए एस ई, प्लीज लेट मी गो, ओके। ये क्या हो गया आपका, प्लीज से स्टार्ट हुआ, प्लीज लेट मी गो, प्लीज मुझे जाने दो, प्लीज से स्टार्ट हो गया आपका सेंटेंस, सिंपल है, ठीक है। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है हमको यहाँ पर, यूज द एक्सक्लेमेशन, अब यहाँ पर हमको एक्सक्लेमेशन यूज करना है ना, तो हम लोग लिख सकते हैं वाओ, और इसके बाद में हम क्या लगाएंगे अपना एक्सक्लेमेशन मार्क, हाउ ब्यूटिफुल प्लेस इज दिस, ओके। एंड यहाँ पर हम इसको एंड कर देंगे, तो यहाँ पर हमने इसको एक्सक्लेमेशन मार्क से स्टार्ट किया सेंटेंस को,
और एक्सक्लेमेशन मार्क से जब हमने इसको स्टार्ट किया तो हमने इसको दिखा दिया कि ये एक एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, ठीक है, एक कोई एक्सक्लेमेशन हमको यूज करना था। नेक्स्ट क्या है, आस्क अ क्वेश्चन एंडिंग विद टुडे, ठीक है, तो अभी क्वेश्चन आस्क करना है हमें इसको, तो क्या बोल सकते हैं हम इसको, व्हाट आर यू डूइंग टुडे और एंडिंग विद द क्वेश्चन मार्क, है ना, आ गया समझ में। और भी बना सकते थे आप लोग सेंटेंस, वो तो फर्स्ट ऑफ ऑल डिपेंड करता है कि आपके माइंड में कौन सी चीज आती है और उसके अकॉर्डिंग आप लोग क्या कर सकते हो, इसमें सेंटेंस बना सकते हो, व्हाट आर यू डूइंग टुडे एंड व्हाट इज हैपनिंग टुडे, सो इस टाइप के सेंटेंस आप बना सकते थे। एंड एक्सक्लेमेशन में भी आप बहुत सारे सेंटेंस यूज कर सकते थे, है ना, हाउ ब्यूटिफुल इज दिस, हाउ ब्यूटिफुल यू आर लुकिंग टुडे, इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, सेंटेंस होते हैं जो आप बना सकते हो। नेक्स्ट क्या है, बिगिन विद द वर्ड्स डू नॉट, डू नॉट से स्टार्ट करना है हमको, है ना, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, डू नॉट गो देयर या डोंट गो देयर, सिंपली हम बोल सकते थे इसको, डू नॉट गो देयर, डोंट गो देयर, डोंट डू दिस, ओके, तो सिंपल सेंटेंसेस है, सिंपल हम बना सकते हैं इनको। यूज द कंजंक्शन बिफोर, अब हमने जो सेंटेंस बनाना है वो हमें उसमें हमें कौन सा यूज करना है, एक कंजंक्शन यूज करना है बिफोर, ठीक है, बिफोर यूज करके हमें बनाना है, तो हम लोग इसमें क्या बोल सकते हैं, कोई सेंटेंस हम लिख सकते हैं यहाँ पर, जैसे कि मैं जब तक स्टेशन पहुंचा उससे पहले ट्रेन छूट गई थी, है ना, व्हेन आई अराइव्ड एट द स्टेशन before that train has left, ठीक है, इस टाइप का सेंटेंस हम लोग इसमें बना सकते हैं, when I arrived at the station before the train has left, जब तक मैं स्टेशन पहुंचा ट्रेन, जब मैं स्टेशन पहुंचा ट्रेन उससे पहले छूट गई थी, तो इस टाइप के सिंपल सेंटेंस हम बना सकते हैं, या फिर और भी सेंटेंसेस हम इसमें ले सकते थे, और कौन से सेंटेंस ले सकते थे, जैसे कि स्कूल जाने से पहले जो है आप मुझसे मिलते हुए जाना, है ना, प्लीज मीट मी बिफोर गोइंग टू द स्कूल, इस टाइप का और सेंटेंस बना सकते थे। सो जस्ट हम लोग को कंजंक्शन क्या यूज करना है, हम लोग को कंजंक्शन यूज करना है अपना ट्रेन का, सॉरी बिफोर का कंजंक्शन यूज करना है, तो अगर हम लोग को एक अच्छा सेंटेंस और मिल रहा है तो हम लोग वो यूज कर सकते हैं, जैसे कि प्लीज मीट मी बिफोर गोइंग टू द स्कूल, स्कूल की जगह और कुछ भी ले सकते हैं हम लोग, है ना, इस टाइप के सेंटेंस हम बना सकते हैं। अब हम लोगों को क्या करना है, इंटेलिजेंट को एज एन एडजेक्टिव हमको इसे यहाँ पर यूज करना है, इंटेलिजेंट को एज एन एडजेक्टिव हम कैसे यूज कर सकते हैं, है ना, तो आई नो द बॉय, आई नो दैट बॉय हु इज इंटेलिजेंट, हु इज इंटेलिजेंट एंड शार्प माइंड, तो हमने यहाँ पर इंटेलिजेंट को एज एन एडजेक्टिव यूज कर दिया है, बिकॉज इंटेलिजेंट किसको क्वालिफाई कर रहा है, उस बॉय को क्वालिफाई कर रहा है जो कि इंटेलिजेंट भी है और बहुत ज्यादा शार्प माइंड भी है, ठीक है, तो इस टाइप से हम लोग सेंटेंसेस बना सकते हैं। और क्या यूज कर सकते हैं, अब हमें एडवर्ब यूज करना है सॉफ्टली, उस टाइप से हमें सेंटेंस बनाना है, ठीक है, अब हम एडवर्ब को कैसे यूज कर सकते हैं, सॉफ्टली को एज एन एडवर्ब कैसे यूज कर सकते हैं, है ना, तो देखते हैं हम लोग, प्लीज राइट सॉफ्टली, प्लीज आप बिल्कुल सॉफ्टली लिखें, प्लीज राइट सॉफ्टली, अब यहाँ पे ये सॉफ्टली जो है ये किसको क्वालिफाई कर रहा है, राइट को क्वालिफाई कर रहा है, इसलिए ये क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर एज एन एडवर्ब ये यूज हो जाएगा। बिगिन द वर्ड व्हेन, अब व्हेन से हमें एक सेंटेंस स्टार्ट करना है तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, व्हेन यू आर लीविंग
फॉर मुंबई। आप मुंबई के लिए कब निकल रहे हो? ठीक है, तो ये वेन से स्टार्ट हो जाएगा। और भी सेंटेंसेस हो सकते हैं, वेन यू आर गोइंग टू द स्कूल, वेन यू आर गोइंग टू द कॉलेज और यूनिवर्सिटी, वेन यू आर लीविंग फॉर माई होम, आप मेरे घर के लिए कब निकल रहे हो। तो इस टाइप के बहुत सारे सेंटेंसेस हम लोग इसमें यहाँ पर बना सकते हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है, यूज द प्रोनाउन देन यूज करना है। ठीक है, तो हम लोग प्रोनाउन देन को यूज करेंगे। तो अब देन को हम लोग कैसे यूज कर सकते हैं, सबसे पहले तो ये आपका कौन सा प्रोनाउन है, पजेसिव प्रोनाउन है ना। तो हम लोग लिख सकते हैं दे आर हैव अ कार, उनके पास एक कार है। एंड दिस कार प्रीशियस फॉर देम, है ना। हमने यहाँ पर क्या किया, देम को एज ए प्रोनाउन हम लोगों ने यूज कर दिया। उनके पास एक कार है एंड दिस कार इज प्रीशियस फॉर देम, और वो कार उनके लिए बहुत ज्यादा प्रीशियस है। इस तरीके के आप और भी बहुत सारे सेंटेंसेस को बना सकते हो। नेक्स्ट क्या है, यूज द प्रीपोजिशन इन टू। ओके, सो ही, हम लोग क्या, इन टू मतलब जब हम लोग एक जगह से दूसरी जगह में एंटर करते हैं ना, तो वहां के लिए भी हम लोग इन टू यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं यहाँ पर, ही वेंट इन टू द वॉटर फॉर स्विमिंग, वो स्विमिंग के लिए पानी के अंदर चला गया। तो पानी के अंदर गया तो कहाँ से गया होगा भाई, एक प्लेस पर खड़ा होगा, वहां से उसने छलांग लगाई होगी और दूसरी जगह पर वो पानी के अंदर चला गया होगा। तो ही वेंट इनटू द वाटर फॉर द स्विमिंग। सो दिस इज द कॉमन सेंस, जब एक जगह से दूसरी जगह पर एंटर करेंगे तब इनटू यूज करते हैं। यूज द आर्टिकल्स, क्या दिया है, ए एंड डी इन द सेम सेंटेंस। तो अब हमें दो आर्टिकल्स जो है, ए और डी जो है, वो सेम सेंटेंस में क्या करना है, यूज करना है, और उसके बेसिस पर हमें सेंटेंस यहाँ पर बनाना है। ठीक है, तो देखते हैं हम लोग क्या सेंटेंस बना सकते हैं। He has a car. He has a car and this car is the most expensive car in world. अब हमने क्या लगा दिया भाई, कार तो बहुत सारी होती है, ठीक है, पर कार में भी मोस्ट एक्सपेंसिव जो कार रहेगी वो उसके आगे हम क्या लगा सकते हैं, डी लगा सकते हैं। तो ही हैज अ कार, उसके पास एक कार है, एंड दिस कार इज द मोस्ट एक्सपेंसिव कार। तो यहाँ पर जब मोस्ट एक्सपेंसिव हमने लगाया तो हमने क्या लगा दिया, उसमें सबसे महंगी कार है, इसलिए द हम उसमें लगा सकते हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है, कोई रिक्वेस्ट करना है, तो रिक्वेस्ट कैसे करेंगे, प्लीज से करेंगे, प्लीज Give me a glass of water. Request हो गई, simple है, आप लोगों को समझ में आ गया sentence? तो I hope आप लोगों के sentence बहुत अच्छे समझ में आ रहे होंगे कि किस तरीके से हम लोगों ने simple आपके sentences को बना दिया है। ठीक है, अब ये हमारी exercise sentence वाली हो गई है। अब हमें next क्या करना है, transformation of the sentence करना है, मतलब एक sentence को दूसरे sentence में किस तरीके से transform हम कर सकते हैं, वो चीज हमें यहाँ पर बताई गई है। ठीक है, तो दी फोर टाइप्स ऑफ द मेजर सेंटेंसेस, फोर मेजर टाइप ऑफ द सेंटेंसेस हम लोगों ने पढ़ा हुआ है यहाँ पर। अब हमें उन सेंटेंसेस को क्या करना है, अलग अलग फॉर्म में चेंज करना है, एक्सक्लेमेटरी से डिक्लेरेटिव, डिक्लेरेटिव से एक्सक्लेमेटरी, इस टाइप से हम लोगों को सेंटेंस में चेंज करना है। तो वो हम देखेंगे कि वो हमें किस तरीके से दिखाया गया है चेंज करना। ठीक है, तो आई होप आप लोगों को ये लेक्चर अच्छा लग रहा होगा, आप लोगों को चीजें समझ में आ रही होंगी, सेंटेंसेस स्पेसिफिकली आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। तो हम लोग नेक्स्ट देखेंगे अपना, नेक्स्ट हमें कौन सा सेंटेंस दिए हुए हैं, क्या दिया हुआ है नेक्स्ट हमें। सबसे पहले तो हमें कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, एक्सक्लेमेटरी से डिक्लेरेटिव। ठीक है, सो व्हाट अ ग्रेट विक्ट्री, व्हाट अ ग्रेट विक्ट्री, कितनी अच्छी जीत है ये, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, क्वेश्चन नहीं कर रहे हैं, बता रहे हैं कितनी अच्छी जीत है ये।
तो डिक्लेरेटिव सेंटेंस में क्या हो जाएगा ये, इट इज अ ग्रेट विक्ट्री, ठीक है। नेक्स्ट और क्या हम बोल सकते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में आपका, हाउ काइंड ऑफ यू टू ऑफर योर हेल्प, इट इज काइंड ऑफ यू टू ऑफर योर हेल्प। तो इस टाइप से डिक्लेरेटिव सेंटेंस में हम लोगों ने क्या किया, इसको यूज कर दिया, ठीक है। और क्या बोल सकते हैं हम लोग यहाँ पर, नेक्स्ट क्या है हमारे पास में, डिक्लेरेटिव से एक्सक्लेमेटरी में सेंटेंस में चेंज करना है तो वो भी हमारे पास में है। डिक्लेरेटिव सेंटेंस, ही इज ट्रूली ऑनेस्ट, हाउ ट्रूली ऑनेस्ट इज ही इज, ये इसका एक्सक्लेमेटरी हो जाएगा। नेक्स्ट डिक्लेरेटिव क्या है आपका, दिस इज द प्लीजेंट सरप्राइज, एक्सक्लेमेटरी क्या हो जाएगा, व्हाट अ प्लीजेंट सरप्राइज दिस इज। सो ये सिंपली हमको कुछ दिया हुआ था, इसमें हम और भी एग्जाम्पल्स लेके इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब हमें यही एक्सरसाइज हमें दी हुई है कि इस एक्सरसाइज को हमें कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो हमें क्या दिया हुआ है, चेंज द फॉलोइंग अकॉर्डिंग टू द गिवन इंस्ट्रक्शन, तो हमें फॉलोइंग सेंटेंस को चेंज करना है अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शन, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शन हम इसमें क्या करेंगे, अब चेंजेस करेंगे, तो देखते हैं क्या चेंजेस हम लोग कर सकते हैं। इट वॉज एन एक्सट्रीमली हॉट डे, इसको हम लोगों को क्या करना है, चेंज करना है किसमें, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में चेंज करना है। तो हम लोग लिख सकते हैं हाउ एक्सट्रीम हॉट डे इट इज, और ये हमारे यहाँ पर चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया, इसको एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में चेंज कर लिया, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये एग्जांपल्स के थ्रू अच्छे से समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्या दिया है, व्हाट अ क्यूट पपी, इसको डिक्लेरेटिव में चेंज करना है तो हम लोग लिख सकते हैं इसको, दिस पपी इज सो क्यूट, ठीक है, ये इस तरीके से चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट और हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको भी डिक्लेरेटिव में चेंज करना है, हाउ क्या दिया हुआ है, हाउ अनयूजुअल दैट फ्लावर इज, डिक्लेरेटिव में चेंज करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, इसको हाउ हटा देंगे, दिस फ्लावर इज अनयूजुअल, ओके। सो इस टाइप से हम लोग इन सेंटेंसेस को सिंपली चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट और क्या दिया हुआ हमको, चेंज इनटू एक्सक्लेमेटरी, एक्सक्लेमेटरी में चेंज करना है, कैसे चेंज करेंगे, ही इज अ ग्रेट रीडर, है ना, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं, व्हाट अ ग्रेट रीडर ही इज, और इसको हम लोग यहाँ पर चेंज कर देंगे, ठीक है, या फिर इसको हम लोग इस तरीके से भी कर सकते हैं, व्हाट अ ग्रेट रीडर ही इज, और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस मार्क यहाँ पर लगा सकते हैं। इस टाइप के हमारे सेंटेंस जो है चेंज हो जाएंगे। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है हम लोगों को, दिस इज अ वेरी बिजी स्ट्रीट, चेंज इनटू एक्सक्लेमेटरी, है ना, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, हाउ दिस स्ट्रीट इज बिजी, और एंडिंग विद द एक्सक्लेमेशन मार्क, ठीक है। तो इस टाइप से हम लोग क्या कर सकते हैं, सेंटेंसेस को चेंज कर सकते हैं, तो बहुत सिंपल वे में ये सेंटेंसेस जो है हमारे सारे सारे सेंटेंसेस जो है चेंज हो जाएंगे। सो ये एक सिंपल वे में सेंटेंस चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग देख सकते हैं आपको कुछ और भी एक्सरसाइजेस दी गई है, जैसे डिक्लेरेटिव टू इंटरोगेटिव हमको चेंज करना है, जैसे कि हमको एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पर समझाया गया है कि डिक्लेरेटिव से इंटरोगेटिव हम लोग कैसे बना सकते हैं। लाइक फॉर एग्जाम्पल वी हैव एरिन इज लिविंग टूडे, इज एरिन लिविंग टूडे, तो हम लोग जब सिंपली डिक्लेरेटिव को इंटरोगेटिव में चेंज करते हैं तो हम लोग सिंपली क्या करते हैं, हेल्पिंग वर्ब जो हमारी होती है उसको हम लोग सबसे पहले अपना सेंटेंस हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट करते हैं एंड रेस्ट ऑफ द पार्ट सेंटेंस हम लोग एज इट इज रहने देते हैं। तो ये एक सबसे सिंपल वे होता है आपका डिक्लेरेटिव से इंटरोगेटिव सेंटेंस में चेंज करने का, ठीक है। एंड जब हेल्पिंग वर्ब नहीं होती है, सिंपल हमको दिया होता है, तो हमको वहां पर हेल्पिंग वर्ब को आइडेंटिफाई करना होता है कि किस टाइप से हेल्पिंग वर्ब को हम आइडेंटिफाई करके उससे हम सेंटेंस को इंटरोगेटिव में चेंज कर सकते हैं। जैसे कि डिक्लेरेटिव सेंटेंस दिया है हमको, द चिकन क्रॉस्ड द रोड, तो यहाँ पे हमको कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं दी है, पर हमें पता है कि ये सेंटेंस कौन सा टेंस में है आपका, पास्ट टेंस में है, और जब ये पास्ट टेंस में है तो हम लोग इसमें कौन सी हेल्पिंग वर्ब यूज कर सकते हैं, डिड को यूज कर सकते हैं, तो डिड द चिकन क्रॉस द रोड। तो इस टाइप से हम लोग सेंटेंस को धीरे धीरे चेंज कर सकते हैं इन अ सिंपल वे। शी हैज
cleaned the room. तो इसमें हम लोगों ने क्या किया, has हमको दिख रहा था helping verb, तो हम लोगों ने has को क्या किया, simple आपका पहले लिख दिया, has she cleaned her room. Next क्या है, grandpa like telling stories. यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, grandpa like telling stories, simple हमको present tense में दिया हुआ है, तो हम क्या लिख सकते हैं, does grandpa like telling stories, है ना. तो सिंपल आपको समझ में आ रहे होंगे कि यहाँ पर हम लोग कुछ और नहीं कर रहे हैं, इनफैक्ट हम लोग हेल्पिंग वर्ब को पहले रखकर उसमें सेंटेंसेस को चेंज कर देते हैं. नेक्स्ट हम लोगों को क्या दिया हुआ है, व्हाट व्हेन एन असर्टिव सेंटेंस कंटेन्स द वर्ड नेवर, इट इज रिप्लेस्ड बाय वर्ड एवर. तो जब हम नेवर वर्ड को यूज करेंगे तो हमें उसको एवर के साथ में चेंज करके बनाना है इंटरोगेटिव सेंटेंस. जैसे कि आई नेवर गो आउट विदाउट माई बैग. तो इसको जब हम इंटरोगेटिव बनाएंगे तो हम कैसे बनाएंगे, डू आई एवर गो विदाउट माई बैग, क्या मैं कभी अपने बैग के बिना बाहर गया हूँ. तो इस टाइप से इंटरोगेटिव सेंटेंस हम बना सकते हैं. या फिर अगर हमें नथिंग और नो दिया हुआ सेंटेंस में, तो ये रिप्लेस्ड होगा किसके साथ में, एनीथिंग और एनी के साथ में ये रिप्लेस हो जाता है. देयर वॉज नथिंग टू डू. तो हम लोग जब इसको इंटरोगेटिव बनाएंगे तो क्या करेंगे, हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले रखे हम लोगों ने वॉज को, एंड देयर एनीथिंग टू डू, इस टाइप से हम लोग इसको सेंटेंस को चेंज कर देंगे. ठीक है, देयर इज नो फन इन द विनिंग थ्रू अनफेयर मीन्स. तो हम क्या लिखेंगे इसमें, इज देयर एनी फन इन विनिंग थ्रू अनफेयर मीन्स. तो इस टाइप से सेंटेंसेस को हम चेंज कर सकते हैं. और इंपेरेटिव से इंटरोगेटिव सेंटेंस में भी हम लोग इनको चेंज कर सकते हैं, लाइक प्लीज स्टॉप टॉकिंग, विल यू प्लीज स्टॉप टॉकिंग, शट द डोर बिफोर लीविंग, या विल यू शट द डोर बिफोर लीविंग. तो इस टाइप से हम लोगों को क्या करना है, इसमें सेंटेंसेस को चेंज करते जाना है. एंड इंपेरेटिव में हम ध्यान रखेंगे कि अभी आप लोगों की बुक के अकॉर्डिंग जो आपको एक्सरसाइज दी है उसमें इंपेरेटिव सेंटेंस को आप विल यू के साथ में स्टार्ट करके इंटरोगेटिव में चेंज कर सकते हो. ठीक है, और पॉजिटिव से नेगेटिव या अफर्मेटिव से नेगेटिव बनाना हो तब हम उसमें क्या लगाते हैं, नॉट लगाते हैं अपना हेल्पिंग वर्ब के साथ में. जैसे कि पॉजिटिव से आई नो द आंसर, तो हम लोग क्या लिखेंगे नेगेटिव में, आई डोंट नो द आंसर, द ट्रेन वॉज लेट, द ट्रेन वॉज नॉट लेट. तो इस टाइप से हम लोग हेल्पिंग वर्ब के साथ में नॉट लगाकर सिंपली इंटरोगेटिव सॉरी नेगेटिव बना सकते हैं. तो इस टाइप से हम लोग सेंटेंसेस को चेंज कर सकते हैं नॉट लगाकर. तो ये हमारी यहाँ पर इस टाइप से ये एक्सरसाइज जो है ये कंप्लीट हो जाएगी. ठीक है, तो अब ये जो हम लोगों ने अभी सीखा है इसके बारे में, इसमें हमें जो एक्सरसाइज 1D दी गई है, ये एक्सरसाइज हमको इसके बेसिस पर कंप्लीट करना है. और उसके बाद में एक नेक्स्ट एक्सरसाइज भी दी हुई है हम लोगों को, और उसी के साथ में हम लोगों का जो चैप्टर है वो फिनिश हो जाएगा. तो ये एक्सरसाइज जो है ये आप लोगों के लिए होमवर्क है, आप लोग इसको ट्राई करिए, एंड अगर आप लोगों से नहीं होता है तो कल हम लोग इस एक्सरसाइज को कंप्लीट कर लेंगे. ठीक है, तो तब तक के लिए हम लोग मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय.